जी अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज मैं ये ट्राईपॉड करने लगा हूँ, एक इसकी ओपनिंग करने लगा हूँ। इसको ऑनलाइन लेके आया हूँ मैं। ये आ गया है ट्राईपॉड वीडियोस वगैरह बनाने के लिए। ये 500 का मिला है मुझे जी। ये ऐसे इसके ऊपर लगेगा। ये गैस लगा दिया गया है इस पे। ये हो चुका है रेडी। जिस तरह भी इसकी शेप करना चाहे वो आप कर सकते हैं। स्पेशल ट्राईपॉड तैयार किया गया। ये हो चुका है फुल रेडी। ओके गाइस, अल्लाह हाफिज़।